हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे नए यूट्यूब चैनल मोबाइल क्लिनिक में। इसमें फ्रेंड्स हम आपको नई नई चीज़ें बताते रहेंगे कि कैसे आप अपने घर पे बैठ के छोटी मोटी मोबाइल की जो प्रॉब्लम्स होती हैं आप उन्हें सॉल्व कर सकते हैं बिना किसी मोबाइल रिपेयरिंग के पास जाके। क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है कि प्रॉब्लम छोटी सी होती है लेकिन हम थोड़ा सा भी ध्यान नहीं देते, जिसकी वजह से हमें बहुत सारे पैसे खर्चने पड़ते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, ये एक फ़ोन है मेरे पास कार्बन का। तो फ्रेंड्स ये कस्टमर लेके आया था कि और बोल रहा था कि ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है, काफ़ी दिन से बंद पड़ा है। अब जैसे कि ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है, डेड है बिल्कुल। आप इसे ऑन करके मैं देख रहा हूँ लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा है बिल्कुल भी। तो हमने इसे खोला तो मैंने देखा, जो कि हम घर पे भी कर सकते हैं, बेसिक चीज़ें होती हैं। सबसे पहले आपको देखना होता है कि ऑन करने के लिए बैटरी होती है जो फ़ोन को ऑन करती है। देखना है कि क्या बैटरी में, अब जैसे मैं देख रहा हूँ, आप देख रहे हैं इसके बैटरी के कनेक्टर पे ना थोड़ा सा प्रॉब्लम है। मतलब ये जो पॉजिटिव साइन होता है ये मैक्सिमम साफ़ होना चाहिए। इसमें ना थोड़ा सा कार्बन सा जमा टाइप है, जम गया है। ये मैक्सिमम पानी की वजह से होता है। आप इसे साफ़ करके देखो, फिर लगा के देखो, फिर ऑन करके देखो, नहीं हो रहा तो आप एक बार देखो कि क्या आपने ये सही से किया। देखिए सिर्फ बैटरी मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। जैसे कि ये फ़ोन है, सबसे पहले मैं इसका कनेक्टर जो है, ये बैटरी कनेक्टर ये साफ़ करता हूँ। इसके लिए आप कुछ भी घर में चाकू से या सीज़र वगैरह से इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। इस तरह से साफ़ करने से क्या होगा कि उसके कनेक्टर बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। या फिर अगर आप ज़्यादा ख़राब है ये, तो आप इसको पेट्रोल से भी साफ़ कर सकते हैं। अगर आपके पास पेट्रोल है तो घर पे पेट्रोल या फिर गाड़ी में से डीज़ल या फिर कोई भी ऐसा ऑयल जो उड़ जाता हो, मतलब पेट्रोल बेस्ट रहता है वैसे। नहीं तो हम जो मैकेनिक जो यूज़ करते हैं वो होता है एसीटोन, जो मैक्सिमम लोगों के घर पे नहीं मिलेगा, लेकिन फिर पेट्रोल वगैरह मिल सकता है। आपकी गाड़ी वगैरह सबके पास रहती है, आप उससे ये साफ़ कीजिए। सिर्फ ये साफ़ करने से काम नहीं चलेगा, आपको मोबाइल का कनेक्टर भी साफ़ करना होगा। मतलब ये जो कनेक्टर है ये भी आपको साफ़ करना होगा इस तरह से। इसको भी साफ़ करके देखना पड़ेगा। चाकू से साफ़ हो जाए तो अच्छी बात है। अच्छे से इसको क्लीन कीजिए, एकदम चमक जाना चाहिए क्योंकि गोल्डन होता है, ये गोल्डन टाइप पूरा चमक जाना चाहिए। उसके बाद आप मैक्सिमम क्या होता है, ज़्यादा दिन बंद रहने से हमारी बैटरी भी डेड हो जाती है बिल्कुल। तो अगर आपके पास घर पे, तो ये क्योंकि आप नॉर्मली चार्जर से इसको ऑन करेंगे तो ये ऑन नहीं हो पाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको एक या तो पहले देखना है कि ऐसे करके ऑन करके हो गया। देखिए अब ये देखिए अब ये ऑन हो गया। तो इसका मतलब इसका नॉर्मली सिर्फ इतना ही फॉल्ट था, छोटा सा फॉल्ट था। तो आप उसको इस तरह से घर पे ही सॉल्व कर सकते थे। अगर आप ये मोबाइल रिपेयरिंग के पास लेके जाते तो वो आराम से 100-150 रुपया इसको ऑन करने के ले सकता है। तो ये चीज़ें आप घर पे भी देख सकते हो। फिर भी अगर ये ऑन नहीं हो रहा है और दूसरा प्रॉब्लम होता है, ये जो बैटरी होती है ये डेड हो जाती है, बिल्कुल डेड हो जाती है। तो फिर चार्जर से भी ऑन, ये मतलब आप इसको डाटा केबल लगाएंगे तो ये उससे भी ऑन नहीं होता है। तो डाटा केबल से भी अगर ऑन नहीं हो रहा है तो फिर आपको क्या करना है, फिर आपको चार्जर लेना है। चार्जर एक उसकी ये जो केबल रहती है, ये केबल काट के इसमें 2 वायर निकलेंगे, एक रेड होगी और एक ग्रीन होगी। दोनों वायर को आप यहाँ पे पॉजिटिव साइन पे रेड लगाइए और नेगेटिव साइन पे आप ब्लैक या ग्रीन जो भी होगी आप उसे लगाइए। और आप उसको दोनों में ऐसे पकड़ के रखिए क्योंकि जो इसका वोल्टेज होता है वो बैटरी के वोल्ट से ज़्यादा, बैटरी को 3.5 वोल्ट चाहिए। फ़ोन में क्या है 3.5 वोल्ट मिलेगा, लेकिन इसमें जो डायरेक्ट वोल्ट चार्जर से आ रहा है ये मैक्सिमम 7 वोल्ट तक देता है। तो आप इसको बैटरी पे रख के ऐसे रख के डायरेक्टली चार्ज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स इस चीज़ का कि इसमें 2 वायर होती हैं, रेड और ग्रीन या फिर ब्लैक। रेड तो कंपलसरी है, रेड को हमेशा पॉजिटिव पे ही लगाना है। इसमें 2 साइन, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। रेड को आप पॉजिटिव पे लगाइए और ग्रीन को आप नेगेटिव, ग्रीन ब्लैक या जो भी है उसको नेगेटिव पे लगाइए। इस तरह से आप अपनी बैटरी को बूस्ट कर सकते हैं। फिर आप उसको फ़ोन में डालिए और आपका फ़ोन ऑन करके देखिए। अगर ये ऑन हो गया तो मतलब सही, ये छोटा सा प्रॉब्लम था। अगर फिर भी ऑन नहीं हो तो फिर आप इसको किसी अच्छे मोबाइल रिपेयरिंग वाले को दिखा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स,
तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो मैं आपको अपने चैनल में सिखाता रहूँगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसको लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे कि हमारे प्रोत्साहन मिले और हम आगे और आपके लिए ऐसी ऐसी चीज़ें लेके आएँ। थैंक यू फ्रेंड्स, हैव ए नाइस डे।